सूखी फटी हुई धरती के बीच एक अनोखा घर था। फूलों से सजा, रंगों से भरा। यहीं रहती थी एक घोड़ी, एक भैंस और उनकी नन्ही सी दुनिया। तेज धूप, पानी की कमी, सब कुछ कठिन था। एक दिन पास की नदी में एक मछली तड़प रही थी। उसे देख सफेद गाय की आंखों से आंसू बह निकले। नदी किनारे खड़ी एक स्त्री, जिसने मां का रूप धारण कर रखा था, उसने जल में प्रकाश डाला और देखते ही देखते नदी में फिर से जीवन लौट आया। गाय के आंसू थम गए, मछली बच गई और फूलों का घर और भी खिल उठा।